वेलकम टू एक्सप्लोरिंग रेसिपी विद शबनम खान। दोस्तों, आप सभी जानते हैं पुरानी दिल्ली अपने ज़बरदस्त और जायकेदार खाने पीने के लिए वर्ल्ड फेमस है और हम आपको इस मशहूर इलाके की एक बहुत ही ख़ास डिश ट्राई कराने के लिए ले जा रहे हैं। दोस्तों, अगर आप जामा मस्जिद के गेट नंबर 1 के ठीक सामने वाली सड़क पर जाएंगे तो कुछ ही दूर पर आपको लेफ्ट हैंड पर असलम चिकन नाम की एक जगह दिखाई देगी। बस वहीं थम जाइए, क्योंकि यहाँ आपको मिलेगा ऐसा ज़बरदस्त चिकन जो शायद आपने पहले कभी नहीं खाया होगा। इस जगह की खासियत है बटर चिकन। वेट, ये वो वाला बटर चिकन नहीं है जो दिल्ली के ज़्यादातर रेस्टोरेंट्स में मिलता है। ये असल में रोस्टेड चिकन ही है, जिसे ढेर सारे बटर, क्रीम और मसाले में मिक्स करके सर्व किया जाता है। ये अपने आप में एक यूनिक डिश है जो आपको कहीं और नज़र नहीं आएगी। तो चलिए हम भी ट्राई करते हैं यहाँ का बटर चिकन और देखते हैं कैसा है इसका टेस्ट। तो दोस्तों, मैंने यहाँ पर ऑर्डर किया है हाफ प्लेट चिकन, जो कुछ इस तरीके से सर्व किया गया है। लॉट्स ऑफ बटर और साथ में है चिकन सीख कबाब, और इन दोनों के साथ खाने के लिए कुछ रुमाली रोटी और ये कलरफुल सी सलाद। चलो, अब बातें तो हो गई हैं, अब हम इसे टेस्ट करके देखते हैं। भाई, मुझे तो असलम का चिकन बहुत पसंद आया, क्योंकि इतना बटरी क्रीमी टेस्ट वाला चिकन मैंने दिल्ली में तो पहले कभी नहीं खाया। असलम चिकन से लौटते हुए मुझे एक बड़ी मज़ेदार चीज़ दिखी, दही भल्ले। पेट भरा था, लेकिन इन्हें देखकर मुंह में ऐसा पानी आया कि सोचा थोड़ा सा टेस्ट करके देख ही लेते हैं कि कैसे हैं यहाँ के दही भल्ले। दही बड़े मैंने टेस्ट कर लिए हैं और ये बहुत टेस्टी है। आप जामा मस्जिद आए तो गेट नंबर 1 के आगे यहाँ से दही बड़े ज़रूर खाइए। अगर आपको दही बड़े में कोई इंटरेस्ट नहीं है और आप असलम चिकन के बाद मीठा खाना चाहते हैं तो उसकी ठीक सामने वाली दुकान कूल पॉइंट पर आ जाइए। यहाँ आपको मिलेगा शाही टुकड़ा, रबड़ी, केसर पिस्ता दूध और इसी टाइप की और चीज़ें। यहाँ मैंने लिया है शाही टुकड़ा, जिस पर थोड़ी सी रबड़ी है, और इतनी क्वांटिटी में मुझे ये 50 रुपए का पड़ा। शाही टुकड़े के टेस्ट से इम्प्रेस होकर मैंने कुछ चीज़ें पैक करा ली, जिसमें कि ये है खीर और साथ में है बादाम पिस्ता मिल्क। तो दोस्तों, फ़िलहाल के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, और अगर आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें।